आज हमारे पास GMC शावरलेट गाड़ी है। अभी हम इसको चेक करेंगे कि इसका स्कैनर के ज़रिए कैसे हम लोग इसको चेक कर सकते हैं कि मिस फायर कौन से सिलेंडर में है। ये गाड़ी में बहुत ज़्यादा मिस फायरिंग है। अभी हम इसका इंजन का लाइट देखो ऑन ऑफ हो रहा है, तो हम स्कैनर के ज़रिए कैसे चेक करेंगे कि इसका अंदर जो मिस फायर है कौन से सिलेंडर का अंदर है और इसमें क्या मसला है। तो एक एक निकाल के तो बहुत मुश्किल है, लेकिन स्कैनर के ज़रिए मैं आसान तरीका बताता हूँ कि इसको कैसे ट्रेस किया जाता है। तो आपने लाइव डाटा में जाना है, वहाँ पे मिस फायर करंट साइकिल इस पे क्लिक करना है। सिलेंडर 1 2 जितने सिलेंडर है, ये 8 सिलेंडर है, तो मैंने 8 सिलेंडर को क्लिक किया है। तो आप देख सकते हैं जो 00 है उसमें कोई मिस फायर नहीं है, और जिसमें 38 लिखा है या 1 लिखा है या 2 लिखा है उस सिलेंडर में मिस फायर है। तो हम स्कैनर के ज़रिए बहुत आसानी के साथ इसको चेक कर सकते हैं कि ये कौन सा सिलेंडर है। अभी फॉर एग्ज़ाम्पल जो 6 नंबर है उसमें ज़्यादा मिस फायर है, और ये 8 नंबर में थोड़ा कम है मिस फायर, लेकिन है मिस फायरिंग इसमें। तो इसके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है। स्पार्क प्लग मैंने नए चेंज किया है, इग्निशन कोयल भी चेंज किया है। तो इसके इंजेक्टर बंद है। 6 5 में है थोड़ा मिस फायर, 8 में। तो ये 3 सिलेंडर में मिस फायर आ रहा है। तो लाइव डाटा के ज़रिए हम आसानी के साथ मालूम कर सकते हैं कि कौन सा सिलेंडर है। ये ड्राइवर साइड से शुरू होता है, 1 फिर 2 पैसेंजर साइड में आता है, फिर 3 फिर ड्राइवर साइड में आता है। तो यही तरीके से कोई 6 नंबर जो है इसमें बहुत ज़्यादा मिस फायरिंग हो रही है। तो इसका इंजेक्टर बिल्कुल बंद है, क्योंकि स्पार्क प्लग मैंने चेंज किया है। थैंक यू। और